September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. नाइस फ्रेश Yeah, एयर you बुलाते were रहते हैं। impressed. तो अभी मैंने कहा Couldn't फिर leave me पीने के लिए, alone. तो यहाँ पे Text me पूरी every स्ट्रॉबेरी time लगी हुई है, तो यहाँ पे आके that हम you लोग pick up the एंजॉय phone. करते हैं। तो चले स्ट्रॉबेरी And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और खैर खैरियत से हूँ। शुरू करते हैं आज का दिन और आज का व्लॉग। इंशाल्लाह आज का व्लॉग काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी मज़े का होने वाला है, आप लोगों को पसंद आएगा, आखिर तक देखें। तो शुरू करते हैं आज का दिन। आज अल्हम्दुलिल्लाह मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त है, जैसे कि आप लोगों ने देखा है फिल्म में पहले कि बड़ा अच्छी नाइस सनशाइन है, अबाउट 20 टेम्परेचर है, बड़ा मज़ेदार दिन है आज, खूबसूरत दिन है। तो शुरू करते हैं आज का दिन और आगे के देखते हैं क्या होता है, वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। ये सारे बेरीज के लगे हुए हैं। ये सारे बेरीज लगी हुई हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अभी मैं आया हूँ स्ट्रॉबेरी फार्म पे और यहाँ पे स्ट्रॉबेरी पिक करते हैं, फ्रेश स्ट्रॉबेरी। तो बड़ी मज़ेदार स्ट्रॉबेरी होती है, पहले भी यहाँ से आके लेते रहते हैं।
तो आज टाइम मिला था, मैंने कहा कि एंजॉय करते हैं और आप लोगों को भी साथ दिखाते हैं। ज़बरदस्त। Actually, I want to take a picture of the strawberries. अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके, ये स्ट्रॉबेरीज दिखाएं यहाँ पे ज़रा, कैसी ज़बरदस्त यहाँ पे स्ट्रॉबेरीज नीचे। हर जगह पे ये पूरा फील्ड जो है ना, यहाँ पे ज़बरदस्त मीठी स्ट्रॉबेरी लगी हुई है। Nas yemişler. Let's go, look at you. Let's go, there we.